दोस्तों साल था 1995 जब सोनालिका ने अपना पहला ट्रैक्टर बेचा था और अब अक्टूबर 2025 में सोनालिका ने वो कर दिखाया जो किसी ने सोचा भी नहीं था। सिर्फ एक महीने में बिके 27,028 ट्रैक्टर और बना दिया ट्रैक्टर इंडस्ट्री का नया रिकॉर्ड। मतलब हर 100 ट्रैक्टर में से 35 ट्रैक्टर सोनालिका ने बेचे। 34.8 की जबरदस्त ग्रोथ और 2.3 गुना तेजी से बढ़ता मार्केट शेयर। ये है असली ताकत किसानों के भरोसे और सोनालिका की मेहनत की। तो अगर आप भी खरीदना चाहते हैं सोनालिका ट्रैक्टर तो आज ही संपर्क करें कुमार ऑटोमोबाइल्स, बुलंदशहर, शाना, सिकंदराबाद और जंगीराबाद।